हेलो गाइस, आज हम आए हैं पोर्ट ब्लेयर फ्लैग पॉइंट के पास। हम लोग यहाँ पे बैठे हैं। देखो सामने नेवी की बहुत सारे शिप्स हैं। वो जो सामने पहाड़ टाइप देख रहे हो ना, वो नॉर्थ वे आइलैंड। वहाँ पे जो हमारा पुराना 20 रुपये वाले नोट था ना, उसका व्यू उधर ही है। और सामने जो देख रहे हो वो है रोज़ आइलैंड, जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड के नाम पे जाना जाता है। हम लोग शाम तक वहाँ पे ही बैठे थे, फिर सोचा रात की भी एक वीडियो बना लेता हूँ। देखो सीप को कितने अच्छे से सजा के रखा पूरा। और यहाँ पे 2-3 सीप है और सामने का वो तो रोज़ आइलैंड है।